हे फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई एम आरजे। आज मैं फिर से लेके आई हूँ एक नई औषधि, एक नया घरेलू नुस्खा। जी हाँ, आज मैं लेके आई हूँ खांसी का उपाय। खांसी होने पर हमें क्या करना चाहिए? खांसी होने पर हम सुबह खाली पेट सेब का जूस निकाल कर उसमें उचित मात्रा में मिश्री व काली मिर्च मिला ले। कुछ दिन तक इस जूस का रोजाना सेवन करने से खांसी में तुरंत लाभ मिलेगा। कल फिर मिलेंगे एक नई औषधि, एक नए घरेलू नुस्खे के साथ। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर माय यूट्यूब चैनल एंड फॉलो माय इंस्टाग्राम पेज। धन्यवाद।